क्लच दबाओ, क्लच छोड़ो, बंद कर दो। ये क्लच दबाने पे आवाज आ रही है, क्लच दबाने पे चिड़चिड़ाहट आ रही है। इसका मतलब क्या है कि हमारा इंजन से रिलेटेड कोई इशू नहीं है, ये गियर से रिलेटेड है। और गियर में क्या है, क्लच से रिलेटेड है, यानी क्लच दबा रहे तो आवाज आ रही है। तो पहले तो गियर उतार के देखते हैं कि बैरिंग का ही है या फिर कुछ और है। तो मुझे जहां तक डाउट हो रहा है कि इसके क्लच बैरिंग का है। कई बार टोल करारी की बैरिंगों का होता है, लेकिन अभी फिलहाल क्लच बैरिंग का है। तो एक बार गियर को उतारो। अब निकाल रहे हो गियर? तो कैसे निकल रहा है? अबे भाई बैरिंग कहाँ गई इसकी? अरे अबे भाई, ये खत्म पीस में चल रहे। ये कहानी है इसकी। ये बैरिंग पूरा चूरा बन गया है। और ये भाई अचानक से चूरा नहीं बना है, मैं पहले बता रहा हूँ। ये पहले आवाज आई है, आवाज को थोड़ा थोड़ा करके इग्नोर कर